Cracking of knuckles can lead to arthritis. True or not? No, it's a total myth. Cracking of knuckles is just a poor habit. एंड ये जो क्रैक या पॉप साउंड होता है ये प्रोड्यूस कैसे होता है? हमारे जो जॉइंट्स होते हैं उनके चारों तरफ साइनोवियल फ्लूइड होता है एंड ये इस फ्लूइड में कुछ एयर बबल्स भी प्रेजेंट होते हैं. व्हेन वी क्रैक दीज डिजिट्स तो ये जो हमारे साइनोवियल फ्लूइड के अंदर जो एयर बबल्स होते हैं वो पॉप या क्लिक साउंड करके बर्स्ट होते हैं और वही बर्स्ट होने पे जो साउंड प्रोड्यूस होता है वो क्रैक साउंड हमारे जॉइंट से आता है. But doing this is just an awful habit. It never ever leads to arthritis or any significant changes in your joint.